गुरु प्यारी सात संगत जी, प्यार से बोलिए धन्यवाद जी। आज का टॉपिक है अवतार जो गुरु की महिमा गाए उसके गुण गाए संसार। गुरु प्यारी सात संगत जी, सदगुरु का गुणगान जो दिन रात गाते हैं, सदगुरु में जिनकी लगन लग जाती है, तो फिर सारा संसार ऐसे सेवक की महिमा को गाता है जिनके दिल दिमाग में सदगुरु होता है, जिनके मन मंदिर में सतगुरु का वासा होता है, जो हमेशा परमपिता परमात्मा के साथ में जुड़कर रहते हैं, गुरु की मस्ती में डूबे रहते हैं, जो डूबे हैं गुरु की मस्ती में चार चांद लग जाते हैं उनकी हस्ती में, जिनकी लागी लगन गुरु नाम में उनका दिया भी जलेगा तूफान में। तो जो इस निरंकार के साथ हमेशा कनेक्ट रहते हैं, जिनके ध्यान में परमात्मा है, जिनकी सोच में केवल निरंकार है, तो फिर वो हमेशा एकरस रहते हैं। जिसके मन में प्रभु बसा है, हर रंग में एक रंग रहे, पल पल संग हरि के रहता, हरि भी उसके संग रहे। जिसके मन में राम पिरोया, राम रहे उसका आधार, नाम ही खाए नाम ही ओढ़े नाम ही है उसका परिवार। जिसके दिल में ज्ञान गुरु का, माया से होशियार रहे, जो संतों से मिल पहचाने प्रभु भी पहरेदार रहे। जिसके घट में बस जाए सदगुरु, उसकी संगत कर दे पार, अवतार जो गुरु की महिमा गाए उसके गुण गाए संसार। कि जब इस मन मंदिर में निराकार प्रभु का वासा होता है, तो हालात जीवन में फिर चाहे जैसे भी हो, भक्त हमेशा एक रस होते हैं। कैसी भी परिस्थिति, एक जैसी मनोस्थिति, कि हर रंग में एक रंग रहते हैं, चाहे सुख आए चाहे दुख आए, सफलता मिले या असफलता मिले, हानि मिले लाभ मिले, मान सम्मान मिले तो भी ठीक है, मुबारक है, और अगर कोई अपमान करता है तो भी मुबारक है। भक्त मान सम्मान यश कीर्ति या उन्हें अपमान मिले, हमेशा वो एक रंग में रहते हैं। कोई उनकी स्तुति करे या निंदा करे, भक्त कोई परवाह नहीं पड़ता। भक्त केवल निरंकार के हवाले होते हैं और इसकी मर्जी में जीते हैं कि दाता तेरी मर्जी, तू जैसा चाहता है, जिस हाल में रखा है तेरा शुक्र है। पल पल संग हरि के रहता, हरि भी उसके संग रहे। जो हर पल इस निराकार का ध्यान करता है, कि हरि परमात्मा उसके साथ रहता है। जब परमात्मा के बारे में सोचते हैं, इसका ध्यान करते हैं, सिमरन करते हैं, सेवा में मन लगा रहता है, संतों का संग करते हैं, तो फिर ये हमारा आधार बन जाता है। जिसके मन में राम पिरोया, राम रहे उसका आधार, जो राम नाम में डूबे हैं, जिनकी लगन राम नाम में लग गई, तो ये राम उनका आधार बन जाता है। और हर पल फिर भक्त की रक्षा करता है। नाम ही खाए नाम ही ओढ़े नाम ही है उसका परिवार। कि जो बिल्कुल इसी में मगन रहते हैं, श्वास श्वास में परमात्मा को बसाए रखते हैं और निरंकार के सिवा और कहीं ध्यान नहीं लगाते हैं, गुरु नाम में डूब जाते हैं। गुरु अपनी मंजिल, गुरु अपनी पूजा, गुरु के सिवा है ना कोई दूजा। तो गुरु में लगन लगा के बैठते हैं और गुरु के सिवा कुछ सोचते नहीं है, दिल दिमाग में सोच में केवल सतगुरु होते हैं, तो नाम की मस्ती में झूमते रहते हैं। जब भी कोई गुरसिख के पास हम जाते हैं किसी से मिलने, तो गुरु की ही बात करते हैं। उनकी सोच विचार में केवल सतगुरु होता है, निरंकार होता है, क्योंकि गुरु ही परिवार है। ये निरंकार ही एक सेवक का परिवार होता है। परमात्मा ही सच्चा साथी है, संगी साथी सब मतलब के सिर्फ एक गमखार गुरु, दुनिया के सब रिश्ते जुटे सच्चा रिश्तेदार गुरु, धन दौलत डलती छाया अचल रहे दातार गुरु, बाकी सभी सहारे झूठे सच्चा है पतवार गुरु, ऐसे सदगुरु को जो पूजे उसकी शान निराली है, कहे अवतार गुरु बिन सब कुछ लगता खाली खाली है। तो सच्चा साथी सच्चा परिवार ये निरंकार है। तो भक्त हमेशा इस नाम के रंग में रंगे रहते हैं,
परमात्मा के बारे में सोचते हैं और परमात्मा के सिवा और कुछ नहीं सोचते हैं। जिसके दिल में ज्ञान गुरु का, माया से होशियार रहे, जो संतों से मिल पहचाने प्रभु भी पहरेदार रहे। कि जिसके दिल में ज्ञान का दीप जल जाता है, जो परमात्मा को पा जाते हैं, तो फिर वो निर्लेप होते हैं, माया से ऊपर उठते हैं, माया से बचे रहते हैं, अलर्ट रहते हैं। क्योंकि गुरु ने हमें केवल निरंकार के साथ जोड़ा है, हमें ब्रह्म का ज्ञान दिया है, ब्रह्म की प्राप्ति, ब्रह्म की समाप्ति। तो जो भक्त होते हैं वो चेतन होते हैं, जिनके दिल में गुरु का दीप जल गया है, जिन्होंने गुरु का ज्ञान ले लिया है, तो फिर वो हमेशा सहज अवस्था में रहते हैं, माया में कभी गलतान नहीं होते, माया से हमेशा होशियार रहते हैं। जो संतों का संग करता है, हमेशा सेवा सत्संग सिमरन करता है, भक्ति करता है, तो प्रभु पहरेदार बन जाता है। जिसके ऊपर हाथी रखे जो चाहे करवा सकता, एक छोटी सी चींटी से भी हाथी को मरवा सकता। हाथ गुरु का जिसके सिर पे, वह दुनिया से डरता नहीं, ऐसे सेवक का जो सेवक कभी मौत से मरता नहीं। जब तक भी यह आप न चाहे, मारे जग की हिम्मत ना, जीना मरना हाथ किसी के और किसी की ताकत ना। बेमुख मूर्ख सोच में डूबा, सोच ने इसको मार लिया, अवतार कहे वह मरे न जन्मे, जिसने नाम चितार लिया। तो जो इस नाम को चितार लेते हैं, निरंकार के रंग में रंगे रहते हैं, परमात्मा में डूबे रहते हैं, तो ये फिर भगवान हमेशा भक्तों की रखवाली करता है, पहरेदार बन जाता है। जिससे घट में बस जाए सदगुरु, उसकी संगत कर दे पार, अवतार जो गुरु की महिमा गाए, उसके गुण गाए संसार। कि जिसके घट में गुरु विराजमान है, तो फिर वो इस भवसागर से तर जाते हैं। जिनकी लागी लगन गुरु नाम में, उनका दिया भी जलेगा तूफान में। जो अपने सदगुरु, जो अपनी कश्ती सदगुरु के हवाले छोड़ दिया करते हैं, खुद तूफान भी उन कश्तियों को किनारे छोड़ दिया करते हैं। कि अपनी कश्ती को सदगुरु के हवाले कर देना है, तो जब घट में निराकार सदगुरु बस जाते हैं, तो फिर बंदा भवसागर से पार हो जाता है, सारे बंधनों से मुक्त हो जाता है, और फिर वो दिन रात गुरु की महिमा गाता है। और जो गुरु की महिमा दिन रात गाता है, 24 घंटे, हर पल हर घड़ी गुरु के गुण गाता है, शुक्राना करता है, सब शुक्राने में ही रहता है, गुरु की रजा में खुश रहता है, दाता ने जैसे रखा है वैसे खुश रहता है, और हर हाल में गुरु की महिमा को गाता है। तो फिर ऐसे जो गुरुसिख होते हैं संसार में, उनकी पूजा होती है। अवतार जो गुरु के गुण गाता है, गुरु की महिमा गाता है, तो सारा संसार भी फिर ऐसे सेवक का, ऐसे गुरुसिख का गुणगान करता है। तो आइए प्यारी सत्संग जी, हम भी हर पल हर घड़ी दातार के हवाले हो जाए, गुरु की महिमा गाते रहे। गा ले तू महिमा गुरु की, तेरी किस्मत बदल जाएगी। सदगुरु भाग्य विधाता है, जब हम सदगुरु के साथ जुड़ते हैं, इसकी महिमा का बखान करते हैं, दिन रात इसके हवाले रहते हैं, और गुरु कोई अपना जीवन साथी बना लेते हैं, गुरु अपनी मंजिल, गुरु अपनी पूजा, गुरु के सिवा है ना कोई दूजा। तो जब हम गुरु के बन जाते हैं, तो निरंकार हमारा बन जाता है, और फिर हर पल हर घड़ी सुंदर बीतता है। तो आइए प्यारी सत्संगत जी, हम अपने मन मंदिर में सदगुरु को बसा ले, और दिन रात गुरु की महिमा को गाते रहे। अवतार जो गुरु की महिमा गाए, उसके गुण गाए संसार। गुरु प्यारी सत्संगत जी, प्यार से बोलिए धन निरंकार जी।